मोहब्बत की खातिर समंदर में डूबे हुए बेड़े को तार दूंगा। मोहब्बत की खातिर समंदर में डूबे हुए बेड़े को तार दूंगा। आप हुक्म करें, मेरी जान क्यों न चली जाए, ऊपर से चांद तारे तोड़ कर ला दूंगा। हमने आपसे मोहब्बत की थी, आपने हमसे बेवफाई की। कभी कभी हमारी मोहब्बत आपको मुनाफिक लगती थी, कभी कभी नहीं लगती थी। हमारा क्या कसूर था? लिपट आओ वापस, लिपट आओ वापस। सुनो मेरी जान, सुनो मेरी जान।